सुनी ना टेर करी ना दे द्रौपद को चीर बढ़ायो रुक्मण जी के ताई जी प्रभु जी दे पीर बया जी फिर आया आया जान गनार पापी बिंदार हो गए आया आया जान गनार पापी बिंदार हो गए अजय बकरा के हारे जी परमान दी हो दियो बकरा के हारे जी परमान दी हो दियो बीच में से तेरे चरणार पापी बिंदार हो बीच में बाबोरी कलमा जातनीर मंदिर में तना बुलायो गिर खींचड़ो खापा ताय मिंटा में भाग्यायो जहर को प्यालो जी प्रभु जी के अमृत करया जहर को प्यालो जी प्रभु जी के अमृत करया जहर को प्यालो जी प्रभु जी के अमृत करया जी मेरा भाई जगती जान पापी बिंदार मेरा भाई जगती जान पापी बिंदार होगी सुतरा की हारे जी प्रभु नाम की होगी सुतरा की हारे जी प्रभु नाम की होगी ये बीच में से कर से न्याय पापी बिंदार हो बीच में से कर से न्याय पापी बिंदार होगी बोलो गंगा माई की आया केर मारा पाशी लगेगा अब साइन नीचा तो मी तो केरो दे रेगा बगलो दादा भाई ओ दादा भाई ओ ये बोल आ बिना लगी बिनारी बना या तो कोई दुखी आ गई बोले चर मारा बड़ा को दो का सुनेगी या वही बना बा मरली बचा लियो नहीं आ तो मरली में लुगाई तंबू डेरा में फाड़ दोनी को ईमान घुसगा देखी पासी को लिए माता राम काई बात है कि यहाँ करता भैंसू नहीं था करते तो काई बात है माता राम तो कुछ नहीं किया अरे किसे पाया हो ओ पिंजर मन तो का सोले अभी दारू भी नहीं जको आज तोनी भाई यार बेटी आज भी का कपूस पर में ला गया मालिश गति से सा तंबू तेरा न फाड़ मायने घुसना बोलूं बाई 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 अरे घुसना बोलूं बाई मायने बनगा बोलूं बाई जो कर रही हाथ मांगली बाई मुसीबत आई घुसना बोलूं बाई बोलूं क्या बोलूं बाई तंबू तेरा न फाड़ मायने घुसना बोलूं बाई तंबू तेरा न फाड़ मायने घुसना बोलूं बाई तू कुंजर चूकुर ला रही तंबू में आधी रात निका खोल खोल कर के दे थारा सब दुकड़ा की बात यो बिरजारो बेईमान हरामी पकड़ो मारो हाथ करो की डोबा को नवरा के बना कामरी साथ जहाँ बिरजारा का बर दिया डंडा हाथ हाथ में माए बिरजारा के बर दिया डंडा हाथ हाथ में माए बिरजारा के बर दिया डंडा हाथ हाथ
की शक्ल मिले उधर बार आने का बच्चा तो देव भर नव आवाज बेटा दिक्कत है काय नाव चला था वो तो शायर नहीं है कैसे काय नाव था वो कम माको शायर नहीं नाम से क्या भाई वो थी मारा ये बेटा जो बजे बनती की तो सोना कम है और अभी तो बंजारा की मालिश करवाने लाग गया महाराज बन पकड़े और राजा दुमरपाल बन गया और फिर रानी ने भी लिए राजा दुमरपाल ने कहवा लगा महाराज ये दुष्ट है ये आपका धर्म भाई बताया ये दुखियारी होगा आप ले आए हो अच्छा तो वो राजा दुमरपाल भी हाँ डंडो उठा लियो साइड कहवा लगा महाराज एक डेंटिक पेंटिंग तो पूरी निकाल दी मैं और बाकी चीज थे निकाल दियो तो वो भी डंडो उठा अरबी बेचारा का हाथ डाल कह दो दे दी जाए बिल कह दो दे दियो पहले महाराज माता राम की सुनो आ गई है हाँ बोल रहे अब वो आपकी बहन ने पहचान कर मिलिया के खेपना की मीरा अरे जाग रहे जान तारी बहन से मिलिया करे आज हमारा दिलमान मारा जाए तो भाई तू भी मन कौन जाने ऐसे मतलब देखे आज पहली बार से मालिक आता ही बहन बने से चल कोई धन्यवाद चाहे जे तो ले रवाना बैठो नहीं मीरा मैं तारी बहन छू अरे तो लड़का जने थारा गुंजे थारा तो बहन जा से बेटा मारा से राजा को भी छकरी पर गोठा वो आइए का बोल दीजिए तो दो काय करिए बीरा रे ओ बी मा जाई करे छपरास बीरा रे ओ बी मा जाई करे परास ओ बीरा रे ओ बी मा जाई करे बाजू मन में विचार करवा लागो एक बार से बेटा अपना तो आप तो भी गंगाजी का अटले रहना कहां जाना से तो कहां ना चलो शायद नहीं आगे कोई पहचान हां एक सन एक तलको निशान चार एक को नसर को निशान देख लियो नौकर साहब के देखे मैं झूठ मिलेगा नौकर साहब के कहबा लागा महाराज आपको जादू करने से हमारा बेटा की छल कब तक करी दे ये कही दे शायद नीर को नाम बिंजारा का तंबू में सुनाई ऐ छलगिरी बनकर आई मारी बहन बन जुठाई बीरा रे झूठा मैं चल मारा बाय ओ बीरा झूठा बीरा बिंजारो हर ल्यायो बेईमान बोलो मन गोरी जाते बीरा रे
भगवान कहवा लागी भगवान का तो मारा बेटा से मिला दीजिए नहीं मैं भी जिंदगी तो करूँ आत्महत्या ही करूँगा। और अगर महाराज जी भगवान की कृपा हुई अरे बीरा ने कहवा लागे बीरा चाहे मरबो मंजूर बेटा मना पची तो बन जाए मातो। अरे कह महाराज जी भगवान की कृपा आंचल दूध की धार छूटी तो 18 कदम पैसा हाथ रोसवा गए तो दुनिया का मुंडा मचा चले दूध की धार बीच चमत्कार में देख लीला देख और भाई यार पड़ा माँ बेटा का मिलान होगा बीरा जान को कि भाई जान को अब जान लो बीर हमारी बहन का तो कहीं भी थी कहीं हो काम कहीं दुख पड़ियो जीजा जी कोड़ा से क्या बीरा न तो मारा पता न जीजा जी का और जीजा जी बठेबा जागी बेच ले सासरामी क्या भाई अब तू नोटिस ले जा अतः तू परेशान होगी दुखी होगी ना और को होगी जी की भागी अब नो टेंशन है जीजा जी तुम चारी में नौकर चाकर पे दूल्हा चारी में पे दूल्हा तुम मरिया की जीवता की तो सब भूले सी ठीक भैया हमारा नौकर चाकर चारी में पे दिया कि राजा चंद्र सिंह की खबर ले लो मरियो से जीव तो से कई बात हो महाराज जो ननद वो जाए दोनों एक जगह सुखी रात का समय का भाई आधी रात का समय होने तो वो राजो सोए हो तुम्हारा आप बीका की बात भगवान ने करी हे भगवान करी तो भक्ति जी या काई बात बीका की बात भगवान ने सुना दी भी रानी का करना पड़ेगी आवाज आपका मोटियार की आवाज सब जाने था मैं भी जान कर महाराज रानी मन में विचार कर वाला की वह तो बैठा पड़ा पति की को राजा चंद्र जी जेल बैठे थे भाभी से कहा भाभी उठे कायों को भाई जी ठाकुर नंद तो जेल में से भाई साहब जगह जगह नौकर चाकर भेज दिया तो देखो बंदरी से बोल गया चोर से चोर पाटिया को हां मैं कहीं जाना को नंद तो नहीं भाई जी ते को जानो मैं जानो तो बोले ताका नंदू जी है भाई जी तने को सपना वो देखो सो जाओ वो जाई मारी आए बंदा जेर के माई वो जाई मारी बंदा जेर के माई दिखा को गानो गायो ये सारो मन जोई दिखा को गानो गायो ये सारो मन जोई वो जाई मारी बंदा जेर के माई वो जाई मारी बंदा जेर के माई दिखा को गानो गायो ये सारो मन जोई दिखा को गानो गायो ये सारो मन जोई वो जाई मारी बंदा जेर के माई दिखा को गानो गायो ये सारो मन जोई वो जाई मारी बंदा जेर के माई दिखा को गानो गायो ये सारो मन जोई दिखा को गानो गायो ये सारो मन जोई शायरी में याद करके गाय रागड़ी दुख बनी ए गाया पिता को गानो भाभी याद मना भी खूब करी वो जाई मारी रोटी सुनो जाई मारी रोटी सुनो वो जाई मारी रोटी सुनो भाई छाती पर आवे ये सारी रात ना सोई भाई छाती पर आवे ये सारी रात ना सोई भाई छाती पर आवे ये सारी रात ना सोई वो जाई मारी बंद देहर के माई वो जाई मारी बंद देहर के माई दिखा को गान गायो ये सारो मन जोई दिखा को गान गायो ये सारो मन जोई दिखा को गान गायो ये सारो मन जोई
ऐसो कोई नाई जेल मध्य पारोगी ऐसो कोई नाई जेल मध्य पारोगी ऐसो कोई नाई आए थारो मन कोई बाती थारो मन कोई ओ भगवान कोई बाती थारो मन कोई मीठा को गाम करो थारो मन कोई मीठा को गाम करो थारो मन कोई थारो मन कोई थारो मन कोई थारो मन कोई ओ थारो मन कोई न कोई थारो बोलो गंगा माई की रानी ताव देगी न ताव देगी मेरे सजनों बटे से रवाना होगी जार भी जेल में देखा जाए तो रोता जा रहा आंसू पड़ रहा तो पीस रानी महाराज भी तेल भी जेल ने तोड़ और मान जार बांगड़ी का अलग भला रानी केवल आएगी महाराज थे कई बात हुई तो राजू भी रोबा लागो रानी भी रोबा लागो पुण्य वाला बाबा भी आगे बाबी आप देखे छे ये बाइची बाई के चोर से बेचे बने बाबी तब नंदोई से जान निकल बाबा की बागी की जा राजा ने कहता लागी तुम बरपान ने बात मत करो कागल के न देखो वो चोर से ये बागी निकाल रोड़ी नौकर सागर चलेगा राजो खेबर लागू बाई तो माई करे जो चोर से बेचा वो नहीं बीरा तो तारो जीजो जी नौकर सागर खेबर लागा महाराज मां को मतलब पियो छे ए चोर होता जगह तंत्र मंत्र जाने से तो आपनी बाई को काना मंत्र बेच दियो कोई आको जादू करिया दे इन पकड़ लेना हो मां तो का दे पकड़ भी राजा तो मरपान है मैं नहीं है रानी केवल लागी बिना मारा सुहाग मत ज्यादा मान जा नहीं इसको मारेंगे तो हमारा सामने तलवार निकाले हो भी तलवार ने देकर राजा चंद्रसी ऊंची नाड़कर भगवान ने घेवा लागर भगवान करी थारी भक्ति जी नतीजों को निकला दो नीचे नाड़ कर ली मारा बुन भगवान को सिंहासन ले भगवान घेवा लागर नारद जी महाराज कई बात हुई कि सब वक्त में भीड़ पड़ी महाराज वो शनिदेव तो राज मिल गो जो वो तो भूल गो राजा चंद्रसी की कुछ ही पड़ेगा मान कपड़े वाली नार कटवाड़ी है नार कटवाड़ी का हां शनिदेव ने याद किया खट शनिदेव महाराज को बोलो भगवान का बात हुई तने सत्य की परीक्षा लेवा में जो बिन मार बात नहीं कई बात हुई कि राजा चंद्रसी को कत्ल वाली है हां तू जा बचा तो पा ले जी वो राजा तलवार ले लिया वार करवा लगे ना माथा ना वो शनिदेव खड़े ठहरा ठहरा हाँ ठहरा तो तारो जीजो जी से चंद्र सिंह तो कुंड मारे से उतनी देर भगवान आ आने की माया फैलाई क्यों मारा वो आपका जीजा जी ने जान और जी जीजा जी थे बता तो पहचाने बोले जीजा जी गलती होगी माफ कर दीजिए ज्यादा तो को लगी फाड़ तो पूरा फोड़ दिया बेटा कमी को लगी भगवान केवल आएगा माता पर हाथ ले दिया ले राजा दंड थारी भक्ति में आज जब तक धरती आसमान रहो तब वो नाम अमर ही रहो जो कोई सत्संग भजन वाला ताजियान का भक्ता की कोई मार लगा दिया तो वो सत्संग में सफल राजा मार से कोई वरदान मांग ये हमारा वास्ता ला गया वरदान अगर गीत हो जाएगा मैं एक वरदान जरूर मांगूंगा इधर बोलो कि जी प्रकाश ने माँ की परीक्षा ली ताबरा को कट मेल दिया रानी को कट मेल दिया मन साथी को मेल दिया एक काम और भक्ता के साथ मत करिए मैं तो सहन कर लिया कोने नंगार ने सहन को लो हां आप वाला भक्ता सहन करोगी बिल्कुल भी ले राजा आज के बाद में की परीक्षा कर लो आले बाग बड़ा दिन लगा और आला खजाना की छापी तो राजा ने वापस राजबाट मिल गो पता कौन सा समय गमान भक्ति करी जी आज बाकी चर्चा कर जाए क्यों वे भगवान की भक्ति क्रिया जना बयान का भक्ता को नाम से तो हमेशा भगवान का भजन करते रहना चाहिए और मेलो माता मार हाथ राजकल पूछी में लागी पहली खांदा की दार यार भक्ति की जुगती बाकी रेलो अमर
नाम दुनिया में आशी याद करना भगता की पहली खांडा की दार याद जुगती की भक्ति बागी राम न भजो काम न तरो रोज यारो बोलो गंगा माई